दोस्तों, आज के दौर में लगभग सभी के घर में फ्रिज जरूर पाए जाते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि फ्रिज के डोर मैग्नेटिक क्यों होते हैं? इसके पीछे काफी सारी दिल दहला देने वाली घटनाएं हैं। दरअसल दोस्तों, 1956 के जो पहले के फ्रिज होते थे, उनको खोलने का सिर्फ एक मात्र तरीका होता था कि आप बाहर की तरफ से हैंडल को अपनी तरफ खींचे, तभी जाके फ्रिज खुलता था। इस तरह के फ्रिज रेफ्रिजरेटर एक्ट ऑफ 1956 के तहत पूरी तरह से बैन हो चुके हैं। दरअसल दोस्तों, घरों में मौजूद छोटे छोटे बच्चे छुपन छुपाई खेलते हुए इन फ्रिज के अंदर बंद हो जाते थे और फिर इसी के अंदर फंस के रह जाते थे, जिसकी वजह से काफी सारे बच्चों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। क्या आपको इस बारे में पहले से मालूम था? कमेंट बॉक्स में लिखकर अपनी राय जरूर बताएं।